Today we shall discuss about one very important learning theory named as trial and error learning theory. We have already discussed about behaviorist approach and two other theories related to conditioning. So this theory also comes under the behaviorist school of thought. The propounder of the theory is Thorndike, and as the name is suggesting itself, that it is trial and error. So trial, error is decreasing by successive trials, and an individual can learn that through trial, making error and removing error. So this is theory related to trial and error. Firstly, before the start of the lecture, we shall outline the lecture, that what we are going to do in the lecture. So let us see. So you can see that we are discussing on the learning theory, that is trial and error. Firstly, we shall discuss about the basics of trial and error learning theory, such as the propounder of the theory and what is the main aspect related to the theory. It will continue. Then we shall discuss about the experiment that has been done on a cat. We shall discuss. So experiment was done on cat, and we shall discuss that. Then this is very important. These are the 7 steps involved in the process of this theory. So in order to understand the theory, we shall discuss certain steps which are the part of this theory. This theory has 3 primary laws, we discuss, and again few secondary laws that we shall discuss. And what are the basic elements? As you can see, it has been already dark, that there are 4 basic elements in the theory, that is response, stimulus, motive and reward, and discussion against all these 4 basic elements. Then educational implication. And when we talk educational implication, it means we are talking in terms of the curriculum development, facilitating teaching learning process, and following certain rules to enrich the process of education in general and the process of teaching and learning in particular. So this is educational implication, and there are certain criticism. Then we have identified certain brighter areas of this theory, and by getting it and looking into this brighter area, you all will be able to write the educational implication of this theory as your own without peeping any text, because the brighter area will act as the basis for the educational implication of this particular theory. So this is all about the theory. So the learning theory, that is trial and error, is propounded by E.L. Thorndike,
very brilliant psychologist is the propounder of this theory. And this theory is also known from few other names, and two are very important. That is stimulus response theory. This theory is known as stimulus response theory, and this theory is also known as the bond theory, due to this bond, the bond between the stimulus and response. So the learning theory, trial and error, is also known as stimulus response theory and bond theory. This theory concludes that learners learn through trial in which he she commits mistakes. Learners gradually overcome the mistakes by every trial to learn the task. As we discussed during the introduction of the lecture, that there is trial, and in the process of making the trial, some errors, rather mistakes you can understand, are being committed, and that is being removed trial by trial. पहले ट्रायल में जो गलती हुई उससे दूसरे ट्रायल में कम हुई, तीसरे ट्रायल में. तो the basic of this particular theory is that in the process of learning, if we are learning certain task, if we are going through the first trial, we commit more mistakes. Gradually, second, third, and end task, the error or the mistakes committed are decreased, and ultimately we learn the theory, we learn the task. According to Thorndike, learning is the formation and strengthening of bonds or connection between a stimulus and response. And that is why the theory is also known as a stimulus response theory. So this is a bound theory as well. So as per Thorndike, the connection between a stimulus and response is more important. And if we are strengthening this connection, this is good to the health of the learning. So we, by strengthening this connection between a stimulus and response, the learning could take place in a better manner. So the strengthening of bonds or connections between a stimulus and response. Thorndike was the first American psychologist in a stimulus response theory. There were other psychologists, but the very important name in this theory, Thorndike, the American psychologist, he was first psychologist in the stimulus response theory, who was from America. He introduced the concept of reward in learning. This is very important, and this is also reflected by the theory of conditioning. So reward, वहां reinforcement था, यहां reward की बात कर रहा है. So reward has a very significant role in the process of learning, and you can also say in the teaching learning. Now we shall discuss about the experiment. What was the experiment? There was a case, and the case was named as the puzzle box, and that was opening by pressing down upon a small lever inside the cage. मतलब केज कैसा था कि एक केज है, पिंजरा है, जो एक खास तरह के लीवर के दबने से खुलता है, और उसको पजल बॉक्स का नाम दिया जाता है, क्योंकि वो कहाँ है जो एक्सपेरिमेंट हुआ उसमें पता किसी को नहीं था, इसलिए उसका नाम पजल बॉक्स भी रखा. ए हैंग्री कैट इन द पजल बॉक्स. एक्सपेरिमेंट का दूसरा स्टेप यदि हम कह सकते हैं कि उस पिंजरे के भीतर एक बिल्ली है, और वो बिल्ली जो है वो भूखी है. फिर तीसरे अरेंजमेंट में हम कह सकते हैं फिश आउटसाइड द केज एट ए फार डिस्टेंस फ्रॉम द कैट. मतलब कैट भीतर है और फिश
बाहर है पिंजरे के लेकिन इतनी दूरी पर है, फार डिस्टेंट है, जिससे बिल्ली उसको पिंजरे में होते हुए प्राप्त नहीं कर सकती। हैंग्री कैट जंप्स हीदर एंड दीदर इन द केज टू गेट द फिश दैट इज आउटसाइड द केज एंड सी कैन नॉट गेट इट बाय बीइंग इन द केज। अभी हमने कहा कि मतलब चूंकि बिल्ली भूखी है तो उछल कूद करती है, उछल कूद इसलिए करती है कि वो भूखी है और उसके सामने मछली रखी हुई है लेकिन उसको पिंजरे में रह के वो प्राप्त नहीं कर सकती है। सी ट्राइज टू ओपन द केज थ्रू ट्रायल एंड एरर मेथड। सी एज सी इज जंपिंग हिदर एंड दीदर एंड दैट इज व्हाई द मेथड इज बीइंग कॉल्ड एज द ट्रायल एंड एरर मेथड। सो सी ट्राइज टू ओपन द केज थ्रू ट्रायल एंड एरर मेथड एंड बाय चांस इन द प्रोसेस ऑफ हर जंप सी प्रेस द लीवर करेक्टली टू ओपन द केज। मतलब इट वॉज बाई चांस दैट द कैट कुड प्लेस एट द रादर हिट एट द राइट प्लेस एंड दैट प्लेस वॉज नथिंग बट द लीवर। मतलब उसने उछल कूद करने के क्रम में अनायास लीवर को दबा दिया और लीवर के दबने से पिंजरा खुल गया। सो दिस इज एक्सपेरिमेंट। The experiment, we can understand further that random movements of the hungry cat provides the chance success to the cat. Chance success. Because the success was not achieved. That is why we are telling the success is by chance. And so, the success is in the process of trial and error, moving hither and thither. The cat could open the case and that was by chance. So, it was due to chance success. A series of chance successes gradually make the cat capable to fix her movements or behavior. मतलब फिर उसको उस एक्सपेरिमेंट को क्या किया गया कि दोहराया गया, पिंजरे में से बिल्ली निकली, चांस सक्सेस उसको मिला, फिर उसी एक्सपेरिमेंट में रखा गया, फिर उछल कूद करने के प्रयास में उसको सफलता मिली, फिर उसको चांस सक्सेस मिला। सो इंस्टीड ऑफ वन चांस सक्सेस देयर वेयर ए सीरीज ऑफ चांस सक्सेसेस। सो ए सीरीज ऑफ चांस सक्सेसेस ग्रेजुअली मेक द कैट कैपेबल टू फिक्स हर मूवमेंट और बिहेवियर। इट मींस आफ्टर सो मेनी चांस सक्सेसेस द cat could learn that this is the right place, this is the place where we have to hit, where we have to press. तो इसी को कहा गया कि fix कर लिया। मतलब उसने जो अपने movement को इधर एंड इधर रखा था, उसने अपने movement को gradually कम किया, किसी direction में किया और ultimately fix कर लिया। Learning of the desired behavior, that is to open the cage by pressing the lever is the learning task whose completion assures the completion of the learning process. मतलब क्या हुआ कि फिक्स कर लिया बिहेवियर को और अब उसको लग गया कि दिस इज द स्पॉट, दिस इज द प्लेस, दिस इज द ऑब्जेक्ट, दिस इज द लीवर, बाय प्रेसिंग दिस द केज कैन बी ओपेंड एंड सो the cat learned how to open the cage and so at this juncture we can say that the process of learning completes. Thorndike concluded that by controlling error, trial by trial, the learning can be done by the human beings as like the cat of this experiment. Of course, this experiment was conducted on a hungry cat, but it was later generalized to the learning of the human being. And so, as per the Thorndike and this learning theory of trial and error and stimulus response, even the human being can learn by trying, making mistakes,
improving mistakes by trial by trial. So this is known as the learning theory, that is trial and error learning theory. So, हमने देखा एक्सपेरिमेंट में क्या है, एक भूखी बिल्ली है, वो उछल कूद करती है, वो चांस सक्सेस की वजह से लीवर दब जाता है, वो बाहर निकलती है, फिर एक्सपेरिमेंट में डाला जाता है, फिर वो उछलती कूदती है और ग्रेजुअली देखा जाता है कि एनिमी ट्रायल में आके वो सीख जाती है, कोई उछल कूद नहीं करती है, उसी स्पॉट को दबाती है और पिंजरा को खोल लेती है. मतलब जो टास्क निर्धारित था पिंजरे को खोलने का, उसको वो खोलना सीख जाती है. और ये सीखती कैसे है? ट्रायल एंड एरर लर्निंग के माध्यम से. इसीलिए इस थ्योरी को ट्रायल एंड एरर लर्निंग थ्योरी माना गया. और इस बॉन्ड थ्योरी इसलिए माना कि इस बॉन्ड को स्ट्रेंथन करके हम लर्न कर सकते हैं, और दूसरा स्टिमुलस रेस्पॉन्स के बीच के बॉन्ड को स्ट्रेंथन करना. इसलिए इस लर्निंग थ्योरी को तीन नाम से जानो, ट्रायल एंड एरर, स्टिमुलस रेस्पॉन्स एंड बॉन्ड थ्योरी. तो एक्सपेरिमेंट भी हम लोगों ने देख लिया, अब आगे बढ़े कि व्हाट आर द इंपॉर्टेंट स्टेप्स इन्वॉल्व एंड दैट आर वेरी इंपॉर्टेंट इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड दिस पर्टिकुलर थ्योरी. सो द फर्स्ट स्टेप इन द प्रोसेस ऑफ दिस एक्सपेरिमेंट इज मोटिव्स और ड्राइव्स, एंड दैट वाज हंगर. जरा सोचिए, यदि बिल्ली भूखी नहीं होती तो क्या वो उछल कूद करती? सेम इज ट्रू. जो बाद में इसके जो प्राइमरी लज है और सेकेंडरी लज है उससे हम लोग डिस्कस करेंगे, लेकिन यू कैन थिंक ओवर कि इफ यू आर नॉट हंग्री इनफ टू लर्न इन द लाइफ, विल यू बी एबल टू लर्न? नो. सो मोटिव इज वेरी इंपॉर्टेंट इन द प्रोसेस ऑफ टीचिंग एंड लर्निंग. एंड हियर फॉर द कैट, व्हाट इज मोटिव, व्हाट इज ड्राइव? दैट इज हंगर. एंड दैट इज व्हाई द थॉर्नडाइक प्लेस्ड ए हंग्री कैट, नॉट ए कैट. So goal, the second step is goal. And what is goal here? To find the fish. यदि fish को चुरा के कहीं रख दिया जाता, बिल्ली की नजर नहीं पड़ती, तो क्या बिल्ली उछलती कूदती? So goal is very important in the process of teaching and learning. आपको भी जैसे B.Ed करना है इसके लिए पढ़ते हैं, नौकरी प्राप्त करनी है इसके लिए करते हैं, जीवन में कुछ आगे बढ़ना है, या फिर यदि हम ह्यूमनिस्टिक लर्निंग थ्योरी को अप्रोच करें तो फिर ट्रांसेंडेंट और फिर सेल्फ एक्चुअलाइजेशन के लिए भी हम कुछ काम करते हैं, पढ़ते हैं. सो आवर एवरी एक्ट इज बीइंग गवर्न्ड बाय द गोल बिफोर इट, एंड द स्टेप सेकंड इज वेरी इंपॉर्टेंट इन दिस थ्योरी एज वेल. ऑब्स्टेकल इन अचीविंग द गोल, एंड दिस हैज ए वेरी इंपॉर्टेंट रिलेशन विद द लर्निंग, दैट यू कैन एनालाइज. If you learn a task in which you have not gone through the obstacles, and if you have learned a task in which you have gone through certain obstacles, तो जिसमें obstacle ज्यादा आए हैं और obstacle को पार करके आपने सीखा है, that will be more stable. You all are wise enough, you can analyze. So the third step is obstacle in achieving the goal. The fourth step is random movements. And why the random movements is there? If random movements is not there, there is no question of any chance success. But this random movement are being governed by the motives, the goals, and since he succeeds partially, so random movements is also being governed by certain steps and this chance success. This is the most important aspect. As I, a student of education, perceive the chance success. जीवन में chance success का कितना importance है? क्योंकि हालांकि वो law of effect के माध्यम से हम लोग उसको करेंगे जो आगे आएगा. So the law of effect is very close to the chance success. So in the process of chance success, मान लो कि बिल्ली को कोई सफलता ही नहीं मिलती, एनवे ट्रायल तक नहीं होती, एन प्लस वन करती, एन प्लस एन ट्रायल करती, लेकिन एक स्थिति तो ऐसी आती कि यदि उसको चांस सक्सेस नहीं मिलता तो वो बंद कर देती. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट इन द लर्निंग टास्क, और इसीलिए एटीट्यूडनल एस्पेक्ट इज ऑल्सो कवर्ड हियर.
यदि बिल्ली के दिमाग में ये बात सही हो जाती कि नहीं दिस केस कैन नॉट बी ओपन, यदि किसी बच्चे को ये भाव आ जाए कि हम ये काम नहीं कर सकते हैं, तब तो वो फिर सरेंडर हो गया। तो चांस सक्सेस इज वेरी इंपॉर्टेंट इन द स्टेप इन द प्रोसेस ऑफ लर्निंग यू कैन से। सिलेक्शन ऑफ प्रॉपर मूवमेंट, जिसको हम लोगों ने वहां कहा कि यस सेलेक्टिव, कुछ तो एक्सपेरिमेंट के बारे में आप भी सोच सकते हैं ना कि कैसे कैट सेलेक्टिव हुई होगी कि ठीक है हम किधर किस डायरेक्शन में कूदे थे तो पिंजरा खुला था, नहीं लेफ्ट साइड में नहीं था, जस्ट आई एम हाइपोथेटिकली आई एम टेलिंग, लेफ्ट साइड में नहीं था, पीछे नहीं था, आगे और राइट साइड में था। तो द कैट एंड सब्सिक्वेंटली इन द जनरल लर्निंग कंडीशन द ह्यूमन बींग बिकम सेलेक्टिव इन द प्रोसेस ऑफ लर्निंग थ्रू इफ ही और सी इज लर्निंग थ्रू ट्रायल एंड एरर। सो सेलेक्शन ऑफ प्रॉपर मूवमेंट, और अंत में कि नहीं आगे भी नहीं जाना है, देर इज ए स्पॉट इन द राइट कॉर्नर ऑफ द केस, आई एम जस्ट हाइपोथेटिकली स्टडी नरेट कर रहे हैं कि क्या हुआ होगा। तो सिलेक्शन ऑफ ए प्रॉपर मूवमेंट कि नहीं हमको इधर नहीं कूदना है, उधर नहीं कूदना है, बाएं नहीं कूदना है, पीछे नहीं कूदना है, अब आगे भी नहीं कूदना है, आगे भी फ्रंट साइड से नहीं कूदना है, आगे बैक साइड में लगा है जरूर वहां कूदना है। सो सेलेक्टिव ग्रेजुअली ट्रायल बाय ट्रायल वो सेलेक्टिव होती चली जाएगी बिल्ली और सिलेक्शन ऑफ प्रॉपर मूवमेंट करेगी एंड देन द लर्निंग कंप्लीट्स एज सून एज सी फिक्स द बिहेवियर। नो I don't have to jump hither and thither. This is the particular spot. This is the lever. And if we shall press this, only then we can open the cage. So, in the process of this particular theory, rather, in order to understand this particular theory, certain steps are important. And these steps are 7 in number, and all these steps are important to understand the theory and have their educational implication in writing the educational implication of this particular theory as well. So what are those motives and drives? Jo hunger hai yahan, goal to find the fish, obstacle in achieving the goal, wo pinjra hai. यदि पिंजरा नहीं होता तो ऑब्स्टेकल नहीं होता। सो पिंजरा ऑब्स्टेकल का काम कर रहा है, रैंडम मूवमेंट्स वो भी गवर्न हो रहा है मोटिव से गोल से, रैंडम मूवमेंट के क्रम में ही चांस सक्सेस, और चांस सक्सेस के बाद सेलेक्टिव होना शुरू हो जाता है कि सक्सेस मिला है, खुला है तो कहां क्या करने से खुला था, एंड सेलेक्शन ऑफ प्रॉपर मूवमेंट एंड अल्टीमेटली फिक्सेशन। सो दीज 7 स्टेप्स आर वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड this particular learning theory, that is trial and error learning theory. There are certain primary laws and these are 3 in numbers, law of readiness. मतलब कि सीखने की प्रक्रिया में सीखने वाले का तत्पर होना जरूरी है। If the learners are not ready to learn, no one can make him or her learn, no one can teach. You can lead a horse to the bank of a river, but you cannot make him drunk unless or until the horse is ready to drink. आप किसी को बिना तैयार किए हुए, इसीलिए कहता है कि a better teacher inspires, भूख जगा देता है, रेडी कर देता है पढ़ने के लिए। या हम लोग जो क्लास में बहुत सारा एक्ट करते हैं वो सारा एक्ट हमारा लॉ ऑफ रेडीनेस से गवर्न होता है। हम क्लास में पढ़ते ही पहुंचते ही नहीं पढ़ाना शुरू करते हैं, क्लास को तैयार करते हैं। इनहिबिशन इंटरनल और एक्सटर्नल को जो दूसरी थ्योरी का हिस्सा है कंट्रोल करते हैं, लेकिन रेडी करने के माध्यम से, अच्छा अब हम शुरू करेंगे, तुम ऐसे क्यों बैठे हो। सो दिस इज ऑल अबाउट रेडीनेस, लॉ ऑफ इफेक्ट, दैट इज वेरी मच रिलेटेड टू चांस सक्सेस। दुनिया में कोई भी व्यक्ति या ऐसी एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन आप क्रिएट कीजिए कि आप एक बंद सुरंग में जा रहे हैं और आपको पता है कि सुरंग कहीं अंत नहीं करेगा, तो क्या आप मूव करेंगे, वहीं बैठ जाएंगे।
कहीं ना कहीं ये भाव होना चाहिए, ये विचार दिमाग में होना चाहिए कि यस आई कैन सक्सीड, सो नथिंग सक्सीड लाइक सक्सेस, सफलता से बड़ा कोई पुरस्कार नहीं होता। यदि आप लगातार फेल करते हैं, आप आदमी वही हैं, और इसका रिपरकशन क्या होगा टीचिंग लर्निंग में, कि कभी आप किसी भी डिफिकल्ट टास्क को भी पढ़ाने के क्रम में अपने स्टूडेंट को यह मत कहे कि यू कैन नॉट लर्न, दिस इज ड्यू टू लव इफेक्ट। यह भाव होना चाहिए कि यस आई कैन डू इट, आई कैन सक्सीड। एंड द थर्ड वन इज लॉ ऑफ एक्सरसाइज। वो कहावत आपने रहीम का सुन पढ़ा होगा, रसरी यावत जात की, दिस इज द इंपॉर्टेंस ऑफ प्रैक्टिस। एक आदमी ने कहा कि प्रैक्टिस मेक्स ए मैन परफेक्ट, और खास के जो मोटर स्किल, मोटर स्किल यू अंडरस्टैंड, जो साइको मोटर डोमेन है हमारे एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स का, उसमें ये प्रैक्टिस तो बहुत इंपॉर्टेंट है, लॉ ऑफ एक्सरसाइज। कितना आप एक्सरसाइज करते हैं मोटरसाइकिल चलाने का, बहुत अच्छा ब्लैक बोर्ड पे लिखने का, एंड दिस इज नॉट फॉर कॉग्निटिव, सॉरी साइको मोटर डोमेन ओनली, दिस इज ट्रू फॉर ऑल द एस्पेक्ट्स। इंस्ट्रूमेंट को प्ले करना है, आप दिन रात लगे रहते हैं धुन बनाने में, तो धुन बनाना सिर्फ एक्सरसाइज का काम नहीं है, कॉग्निटिव इज ऑलरेडी देयर, लेकिन अच्छा धुन कौन बनाएगा। अब जैसे मान लीजिए कि हम लोग एक, जब हमने ये लेक्चर डिलीवर करना शुरू किया था, बहुत सारी गलतियां हमने की शुरू में, फिर आई लर्न, सो दैट इज ऑल्सो ए टाइप ऑफ एक्सरसाइज। अब हमको पता है कि अंडर द गिवन लिमिटेशंस हम बेस्ट फॉर्म में कैसे लेक्चर को प्रेजेंट कर सकते हैं, बट इन द प्रोसेस वी हैव एक्सरसाइज मच, सो लॉ ऑफ एक्सरसाइज। सो दीज आर द थ्री प्राइमरी लॉज ऑफ दिस थ्योरी, दैट इज ट्रायल एंड एरर लर्निंग थ्योरी, एंड व्हाट आर दीज, लॉ ऑफ रेडीनेस, लॉ ऑफ इफेक्ट एंड लॉ ऑफ एक्सरसाइज। देयर आर अदर लर्निंग थ्योरीज व्हिच इज सेकेंडरी लॉज ऑफ दिस थ्योरी, एंड दीज आर लॉ ऑफ मल्टीपल रिस्पॉन्स। जैसे आप बिल्ली को जरा सोचिए, बिल्ली सेलेक्टिव कैसे हुई थी, रिस्पॉन्स तो शुरू के में एन रिस्पॉन्स था, फिर एन माइनस वन, फिर एन माइनस टू, और फिर ग्रेजुअली उसका रिस्पॉन्स करेक्टनेस की तरफ बढ़ते गया। तो ये इसकी तरफ इशारा लॉ ऑफ मल्टीपल रिस्पॉन्स, ये करें कि वो करें कि वो करें, ये करें कि वो करें कि वो भी कर सकते हैं। जब आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं, और जो स्वाभाविक है किसी भी लर्निंग सिचुएशन में एक ऑप्शन नहीं होगा, बट यू हैव टू बी ग्रेजुअली, सो मल्टीपल रिस्पॉन्स, तो आपको राइट रिस्पॉन्स को सेलेक्ट करना, देर विल नॉट बी ओनली वन रिस्पॉन्स, वन सेलेक्टेड रिस्पॉन्स आउट ऑफ सो मेनी रिस्पॉन्सेज। मतलब ये थ्योरी कह रही है कि रिस्पॉन्स तो मल्टीपल है, तो मल्टीपल रेस्पॉन्स की भी अपनी थ्योरी है कि अब ये रेस्पॉन्स ठीक है कि ये रेस्पॉन्स है। ऑब्वियस है कि यदि आप चाहते हैं किसी बच्चे को कि ये रेस्पॉन्स करे, तो उसको क्लू देना पड़ेगा, उसको लाइट करके, जैसे ब्लैक बोर्ड पे आप लिखते हैं, चाहते हैं कि इसको ज्यादा प्रभावशाली ढंग से बच्चा देखे, इसके अगेंस्ट ज्यादा रेस्पॉन्स करें, तो उसको क्या करते हैं, ज्यादा प्रभाव से दिखाते हैं, ज्यादा ब्राइटर करके दिखाते हैं। सो दिस इज अबाउट द लॉ ऑफ मल्टीपल रिस्पॉन्स, लॉ ऑफ सेट और एटीट्यूड। वही हम कह रहे थे कि बिल्ली कैसी है, क्या उसका सकारात्मक दृष्टिकोण है। ये इशारा कर रहा है कि शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया में अधिगमकर्ता का अधिगम के प्रति अभिवृत्ति सकारात्मक होनी चाहिए, और इसके लिए प्रॉपर अरेंजमेंट होना चाहिए, सेट और एटीट्यूड। मतलब क्लासरूम मैनेजमेंट की तरफ यदि हम समझे, तो कह सकते हैं कि क्लास पीसफुल होना चाहिए, शांति नहीं हो, दैट इज अ सेट। टीचर मिडिल में खड़ा होगा, इट इज ऑल्सो रिलेटेड टू सेट। स्टूडेंट सब आगे देखेंगे, इट्स ऑल्सो सेट। दूरी पर बैठेंगे, आई कंटेक्ट में रहेंगे, आदि आदि। जैसे हम ये जो मेडिएटेड कम्युनिकेशन आपसे कर रहे हैं, इट कैन नेवर बी सो इफेक्टिव एज द डायरेक्ट कम्युनिकेशन में। सो लॉ ऑफ सेट और एटीट्यूड, कैसी आपकी धारणा है सीखने के प्रति। आपने शुरू में ही कहा, आई डोंट लाइक टू स्टडी मैथमेटिक्स, आई अंडरस्टैंड इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, बट
आई कांट लर्न, थोड़ा सा लॉ ऑफ इफेक्ट का भी असर है, और एटीट्यूड, तो सीखने के प्रति सीखने वाले की अभिवृत्ति का सकारात्मक होना जरूरी है, और ये लर्निंग थ्योरी का जो सेकेंडरी लॉ है वो कह रहा है। और ये सारी ही चीजें जो बाद में हम इसको नट सेल में कहेंगे, ब्राइटर एरिया के रूप में कहेंगे, आपको इस लर्निंग थ्योरी के एजुकेशनल इंप्लीकेशन को लिखने में ग्राउंड प्रदान करेगा। और आप अपने लिख सकते हैं, किसी किताब को देखने की जरूरत नहीं, बिकॉज लॉ ऑफ एनालॉजी, एनालॉजी की थ्योरी भी बहुत इंपॉर्टेंट है। एनालॉग यू आर अंडरस्टैंड, सो लॉ ऑफ एनालॉजी। और फिर आपका है लॉ ऑफ प्रीपोटेंसी ऑफ एलिमेंट्स, मतलब जो तत्व है उसकी तीव्रता की तरफ इशारा है। और फिर ये लॉ ऑफ एसोसिएटिव शिफ्टिंग, दिस लॉ ऑफ एसोसिएटिव शिफ्टिंग गेव ग्राउंड टू द कंडीशनिंग थ्योरी। एसोसिएटिव शिफ्टिंग मतलब एक सिचुएशन में लर्न करके दूसरा में, कुत्ते को आपने रोटी दिखा दी और कहा खड़े हो जाओ बैठ जाओ, खड़े हो जाओ बैठ जाओ, खड़े हो जाओ बैठ जाओ, रोटी हटा दी और आप कहा खड़े हो जाओ बैठ जाओ, खड़े हो जाओ बैठ जाओ। सो दिस इज लॉ ऑफ एसोसिएटिव शिफ्टिंग। तो लॉ ऑफ एसोसिएटिव शिफ्टिंग ही कंडीशनिंग का काम करता है। सो देर आर सेकेंडरी लॉज ऑफ दिस थ्योरी, लॉ ऑफ मल्टीपल रेस्पॉन्स, बहुत सारे रेस्पॉन्स होंगे, लॉ ऑफ सेट और एटीट्यूड, सकारात्मक दृष्टिकोण का, लॉ ऑफ एनालॉजी, तो समानता, जो समान, यदि एक चीज समान है तो दूसरी परिस्थिति में यदि वैसी लर्निंग स्थिति है तो जल्दी सीख जाएगा। यदि बिल्ली को यदि लीवर में थोड़ा बहुत परिवर्तन करके दूसरा केस बना के रख दिया जाता तो बिल्ली जो सीखी है वो वहां भी, तो कहीं ना कहीं समीपता समानता की तरफ इशारा कर रहा है कि सिमिलर टास्क और सिमिलर लर्निंग सिचुएशन यदि हो तो लर्निंग फैसिलिटेट ज्यादा होगी। फिर लॉ ऑफ प्रीपोटेंसी ऑफ एलिमेंट्स मतलब हाईलाइट की तरफ इशारा है कि जो हाईलाइटेड है, हो सकता है कि जो लीवर है उस पर यदि थॉर्नडाइक थोड़ा एक लाइट जला देते जिससे बिल्ली अट्रैक्ट होती तो वो जल्दी सीख सकती थी, उसी ब्राइटर एरिया की तरफ देखना है। और लॉ ऑफ एसोसिएटिव शिफ्टिंग, एक में जो आप किए, एक में जो आपने सीखा वो दूसरे में शिफ्ट हो जाए। सो दिस इज ऑल अबाउट द लर्निंग थ्योरी, 7 steps एंड 3 primary laws, 5 secondary laws। नाउ वी शैल टॉक ऑन द बेसिक एलिमेंट्स ऑफ द थ्योरी, एज वी हैव ऑलरेडी प्रोनाउंस्ड ड्यूरिंग आवर इंट्रोडक्शन एंड when we were outlining the lecture, that there are 4 elements. And what are that? Response, दूसरा stimulus, तीसरा motive और चौथा reward। मतलब ये मिल के complete होता है, वहां 7 steps, यहां 4 elements। Response is the center of reference in learning, as the biological use of all learning is to make new responses in new situations. Responses are possible only within the biological limits of the learners. This is very important. Matlab response, you cannot expect a peculiar response from a cat and that like a human being. So biological jo aspect hai, that is very important. Ye key line hai, you can highlight it. So response are possible only within the biological limits of the learners. यदि cat पे experiment नहीं करके कोई ज्यादा intelligent आदमी पे किए होते तो हो सकता है learning ज्यादा पहले ही facilitate होती। A cat cannot open the lock from key like a man. मतलब यदि एक घर है, उस घर के बाहर चाबी रख दी जाती तो चाह के भी बिल्ली चाबी को उठा के घर में लगे हुए ताला को नहीं खोल सकती। सो दिस इज रिगार्डिंग द बायोलॉजिकल लिमिटेशंस, यू कैन अंडरस्टैंड। दूसरा, जैसे अब चिंपांजी वगैरह हो तो कर सकता है, लेकिन
बायोलॉजिकल, यदि कोई और लेस इंटेलिजेंट कैट से भी, कैट को भी इंटेलिजेंट माना जाए, तो बायोलॉजिकल लिमिटेशंस हर आदमी का होता है. दिस इज ट्रू विथ रेस्पेक्ट टू ह्यूमन बीइंग एज वेल, और अमोंग ह्यूमन बीइंग्स हो सकता है बायोलॉजिकल लिमिटेशंस. स्ट्रेंथ का हो सकता है, सब आदमी 10 मिनट में थोड़ी दौड़ लेगा 10 किलोमीटर या लाइक दैट किलोमीटर. सो बायोलॉजिकल लिमिटेशंस इज ऑल्सो विद इन ह्यूमन बीइंग्स एज वेल. सो ए कैट कैन नॉट ओपन द लॉक फ्रॉम की लाइक ए मैन, मतलब एक ताला जो हम लोग घर में लगाते हैं अभी लगा हुआ है, तो बिल्ली उस चाबी को उठा के खोल नहीं सकती. एक तो कुछ उनका अपना फिजिकल भी है और कुछ इंटेलेक्चुअल भी है. बायोलॉजिकल डजंट मीन कि सिर्फ उसी से होगा, बायोलॉजी से वो भी गवर्न. स्टिमुलस इज द कॉज ऑफ, अब दूसरा एस्पेक्ट था स्टिमुलस. स्टिमुलस इज द कॉज ऑफ रेस्पॉन्स ड्यूरिंग लर्निंग एंड सो बिकम्स कैपेबल ऑफ इवोकिंग द रिस्पॉन्स. मतलब स्टिमुलस का होना बहुत जरूरी है, अदरवाइज रेस्पॉन्स के लिए इवोक नहीं किया जा सकता. सो रेस्पॉन्स इज वन बेसिक एलिमेंट्स इन द थ्योरी एंड द सेकेंड इज, सेकेंड बेसिक एलिमेंट इज स्टिमुलस. नाउ द थर्ड वन इज मोटिव. मोटिव लाइक हंगर, नीड टू गेट सेल्फ अप्रूवल एक्सेट्रा क्रिएट्स पर्पस फॉर लर्निंग. मोटिव मे बी इंट्रिंजिक और एक्सट्रिंजिक, मतलब भीतरी, जैसे हंगर है भीतरी है, रिवार्ड है, पनिशमेंट है, ये सब एक्सट्रिंजिक है, तो मोटिव हो सकता है. और हम बता भी रहे थे कि आपको कितना, आप जितने मोटिवेटेड है उतना ही आगे तक जाएंगे. जितने भी ब्रिलियंट वर्क हुए हैं दुनिया में, जितने वैज्ञानिक ने किया, उनका नॉर्मल लाइफ नहीं था, उन्होंने एब नॉर्मल लाइफ लीड करके ग्रेटर कंट्रीब्यूशन दिया एंड दिस वॉज गवर्न बाय हिज मोटिवेटिंग, हिज मोटिवेशन लेवल, चाहे वो इंट्रिंजिक मोटिवेशन रहा हो या एक्सट्रिंजिक मोटिवेशन रहा हो, नहीं हमको आगे जाना है. और इसीलिए सचिन तेंदुलकर को रात में बैटिंग से पहले नींद नहीं आती थी और ही वॉज प्लानिंग प्लानिंग प्लानिंग. और दुनिया में जो भी व्यक्ति यहां शीर्ष पे गया है वो बहुत हाई मोटिवेशन. सो मोटिव इज वेरी इंपॉर्टेंट एलिमेंट ऑफ दिस थ्योरी एंड द लास्ट वन इज रिवार्ड. चांस सक्सेस इज ऑल्सो ए टाइप ऑफ रिवार्ड. रिवार्ड इज इंस्ट्रूमेंटल फॉर लर्निंग एज लर्नर्स जनरली लर्न दोज रेस्पॉन्सेज विच आर रिवार्डेड. छोटे बच्चे के लिए तो और है, ये वहां से ले आओ बॉल तो आपको एक ट्रॉफी देंगे, ले आता है बॉल और ग्रेजुअली आप उनको सिखा देते हैं. अच्छा एक पेज लिख के दिखाओ. इन द केस ऑफ ह्यूमन बीइंग द रिवार्ड में बी सेल्फ अप्रूवल. जब आप बड़े हो जाते हैं तो नहीं मैं तो पढ़ाऊंगा, कोई पढ़ावे या नहीं पढ़ावे मैं पढ़ाऊंगा, सेल्फ अप्रूवल. हमको लेक्चर के लिए बुलाया है दिनांग में प्रोफेसर ऑफ एजुकेशन, हम वैसे बिना प्रिपरेशन के लेक्चर नहीं दे सकते हैं, इसलिए हमको अब बैठ के एक घंटा पढ़ना पड़ेगा क्योंकि हमको 5 मिनट पढ़ाना. सो अप्रूवल, सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन, क्यों कर रहे हैं, रिलीफ फ्रॉम एंजाइटी. अब कोरोना में कुछ नहीं कर रहे तो पेंटिंग कर रहे हैं, और यदि पेंटिंग नहीं करेंगे, अपने को बिजी नहीं रखेंगे, अपने को पॉजिटिव नहीं रखेंगे तो क्या होगा, आप अपना तो नुकसान करेंगे ही दूसरे का भी नुकसान कर रहे हैं. सो फोर बेसिक एलिमेंट्स आर रिवार्ड मोटिव्स और उधर स्टिमुलस आर रेस्पॉन्स. दिस इज सो इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड दिस थ्योरी द 7 steps, the 3 primary laws, 5 secondary laws and 4 elements are very important. In terms of these 4 elements, response, stimulus, motive and reward, the trial and error behavior may be understood as the learner has a motive. Number 1, उसी 4 के आधार बना के we are trying to understand the teaching learning process. First one is how we can understand the behavior, trial and error learning behavior. The learner has a motive. The motive leads to a variety of responses.
देखिए ये भी करेंगे वो भी करेंगे, बिल्ली ने भी किया। सम रेस्पॉन्सेज यील्ड रिवार्ड एंड सम नॉट, मतलब कुछ बिहेवियर ऐसा करते हैं जिसको हमको रिवार्ड प्राप्त करता है, ठीक है, हमको जो मोटिव मिला है उसकी वजह से हम बहुत सारा रेस्पॉन्स करते हैं, उसमें से कुछ रेस्पॉन्स ऐसे हमारे निकलते हैं जो हमको रिवार्ड प्राप्त करते हैं। सो सम रेस्पॉन्सेज यील्ड रिवार्ड एंड सम नॉट, थर्ड स्टेप। फिर फोर्थ, रिवार्डिंग रेस्पॉन्सेज बिकम स्ट्रॉन्गर, ऑब्वियस है आपको याद हो जाता है कि नहीं इस पे तो हमको यही किए थे तो पिंजरा खुला था, यही किए थे तो हमको सक्सेस मिला था, सो रिवार्डिंग रेस्पॉन्स बिकम स्ट्रॉन्गर। एंड फिफ्थ वन इज एनॉइंग रेस्पॉन्सेज आर इलिमिनेटेड ड्यू टू रिपीटेड फेलियर, मतलब यदि आप फेल करते हैं तो कहते नहीं ये नहीं करें, सो दी ट्रायल एंड एरर बिहेवियर मे बी अंडरस्टूड एज द लर्नर हैज ए मोटिव, द मोटिव लीड्स टू ए वैरायटी ऑफ रेस्पॉन्सेज, सम रेस्पॉन्सेज यील्ड रिवार्ड एंड सम नॉट, रिवार्डिंग रेस्पॉन्सेज बिकम स्ट्रॉन्गर एंड एनॉइंग रेस्पॉन्सेज आर इलिमिनेटेड ड्यू टू रिपीटेड फेलियर। नाउ एजुकेशनल इम्प्लीकेशन, वी शैल नॉट टेक मोर टाइम ऑन दिस जंक्चर बिकॉज आई हैव गिवन यू इनफ टिप्स टू राइट द एजुकेशनल इम्प्लीकेशन एज योर ओन, सो सिंपली आई शैल रीड, विल नॉट एक्सप्लेन मोर। इम्फेसिस ऑन बीइंग रेडी टू लर्न, मतलब ये कह रहा है कि थ्योरी की सीखने वाले को आप पहले तत्पर करिए, और यदि आपने तत्पर कर दिया तो वो वही बात सही हुई कि बेटर टीचर इंस्पायर्स, आपका पढ़ाने से ज्यादा बड़ा दायित्व तो है कि आप पढ़ने के लिए बच्चे को तैयार कर दें, वेदर इट इज इन क्लासरूम सिचुएशन और इन अदर सिचुएशन। इम्फेसिस ऑन प्रैक्टिस, करो बोलना है अच्छा तो अभ्यास करो, छंद बनाना है तो अभ्यास करो, फिगर बनाना है तो अभ्यास करो, लेक्चर देना है तो अभ्यास करो। इम्फेसिस ऑन प्रैक्टिस, इंपॉर्टेंस ऑफ मोटिवेशन इन लर्निंग, बिना मोटिवेशन के लर्निंग नहीं होगी, और हमने एग्जाम्पल भी दिया कि जो जितना ज्यादा मोटिवेटेड है वो उतना ज्यादा सीखेगा। एनालॉजी फैसिलिटेट्स लर्निंग, समानता की तरफ आप इशारा कर सकते हैं। सो आप सिमिलर चीजों को पढ़ाइए, मतलब यदि प्रीवियस नॉलेज में कुछ है उसको एग्जाम्पल के माध्यम से लीजिए, जो चीज बच्चे के बैकग्राउंड में है उसको लीजिए, देन यू कैन फैसिलिटेट हिज लर्निंग। और हमने शुरू में आपको कहा था कि व्हेनेवर वी टॉक अबाउट द एजुकेशनल इंप्लीकेशन ऑफ एनी पर्टिकुलर थ्योरी, वी आर टॉकिंग इन टर्म्स ऑफ द टीचिंग लर्निंग प्रोसेस, द करिकुलम, मतलब वेयर इट विल बी इंप्लीमेंटेड, करिकुलम बनाने में, पढ़ाने को फैसिलिटेट करने में, लर्नर को मोटिवेट करने में, टीचर को मोटिवेट करने में। सो एनालॉजी फैसिलिटेट्स लर्निंग, लर्निंग एक्सपीरियंसेज इन्फ्लुएंस लर्निंग, अच्छा अनुभव खराब अनुभव, और आपने अनुभव प्राप्त करने का ये भी मतलब है, बोर्ड पे लिखना सीख लिया, पहले दिक्कत हुई थी और पहली बार चौक उठाया था तो उसको तोड़ा नहीं था, लिखना शुरू किया तो बड़ी दिक्कत हो रही थी, बार बार चौक गिर भी जा रहा था, टूट जा रहा था, तो हमने किया कि आधा तोड़ दिया, ये भी एक्सपीरियंस ही है। और हमने अपना आपको बताया कि व्हेन आई स्टार्टेड टू डिलीवर लेक्चर फॉर ऑनलाइन स्टूडेंट की मदद के लिए, तो उसमें हमने बहुत सारी चीजें खुद सीखी, एक्सपीरियंस। स्ट्रेंथ ऑफ रिवार्ड एंड पनिशमेंट इन लर्निंग प्रोसेस, मतलब रिवार्ड भी है पनिशमेंट भी है, और ये ठीक है, वो रिवार्ड जो कंसेप्ट है वो बीएफ स्किनर को क्रेडिट जाता है, लेकिन ये रिवार्ड की जो बात की दैट इज ऑल्सो वेरी क्लोज टू कंसेप्ट ऑफ रीएनफोर्समेंट, वेदर इट इज पॉजिटिव और निगेटिव। सो स्ट्रेंथ ऑफ रिवार्ड एंड पनिशमेंट इन लर्निंग प्रोसेस, समय पर आइए, पनिशमेंट हालांकि निगेटिव माना जाता है, तो आप बीएफ स्किनर वाली थ्योरी को देखेंगे तो उसका इंटरप्रिटेशन डिफरेंट है। सो इम्फेसिस ऑन सेल्फ वर्क, अपने से कीजिए, लर्निंग बाय ओवरकमिंग एरर्स, हाँ बच्चे को कुछ एरर्स करके सीखने दीजिए, मेरा यह मानना है, क्योंकि जो उठा के बढ़ाए गए बच्चे होते हैं वो समस्या का समाधान नहीं कर सकते हैं,
यदि आप ट्यूशन पढ़ते हैं हमेशा और हर मैथमेटिक्स का प्रॉब्लम अपने ट्यूटर से बनवा लेते हैं तो सवाल बनाने की आपकी जो इफिशियंसी है उसमें कमी आती है। तो मैं आज आप लोगों के माध्यम से एक मैसेज भी देना चाहता हूं, यदि आप अपने बच्चे को पढ़वाते हैं तो उसको सवाल अपने से बनाने की आदत डलवाइए। सारा सवाल ट्यूटर से बनवा लेगा तो फिर होगा क्या? देन यू ही और सी विल नॉट बी एबल टू फेस प्रॉब्लम। और टीचर को भी नहीं चाहिए कि सारा सवाल बना दे, ये टीचिंग के रूल के अगेंस्ट है कि सारा सवाल हम बच्चे से, बच्चे को जानिए क्या जान रहा है, उसको कठिनाई फील करने दीजिए। सो इम्फेसिस ऑन सेल्फ वर्क के बाद लर्निंग बाय ओवरकमिंग एरर्स, गलती करने दीजिए, क्योंकि वो जब गलती करके सीखेगा तो वो ज्यादा दिन तक उसका ड्यूरेबल रहेगा। और यही हम ऑब्स्टेकल इन अचीविंग द गोल, कि ऑब्स्टेकल का इंपॉर्टेंस है कि नहीं टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में, आपको बताना चाहते हैं। इम्फेसिस ऑन गोल, गोल क्लियर रहे, ऑब्जेक्टिव क्लियर रहे, टीचर को भी क्लियर रहे और लर्नर्स को भी कि आज हम क्या सीखने वाले हैं। आप बिना प्रिपरेशन के क्लास में गए, बिना ऑब्जेक्टिव को डिफाइन किए गए, देन द लर्निंग विल नॉट बी फैसिलिटेटेड टू द लेवल इट कुड बी फैसिलिटेटेड। फेवरेबल एटीट्यूड एंड इट्स बियरिंग ऑन लर्निंग। और ये तो हमने रिसर्च में भी फाइंड आउट किया है कि बहुत सारी रिसर्च स्टडीज कहती है, स्पेशली इन टर्म्स ऑफ मैथमेटिक्स, कि यदि आपका एटीट्यूड फेवरेबल है मैथमेटिक्स के प्रति, मैथमेटिक्स पढ़ने के प्रति, तो आपका अचीवमेंट भी हायर है। ये कई रिसर्च से आया भी है और हमको लगता है कि ये दूसरे सब्जेक्ट के लिए भी, दूसरे लर्निंग टास्क के लिए भी एप्लीकेबल है। सो दिस इज ऑल अबाउट द एजुकेशनल इम्प्लीकेशन ऑफ द थ्योरी। नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट द क्रिटिसिज्म, अननेसेसरी एम्फेसिस ऑन ट्रायल एंड एरर फॉर लर्निंग। मतलब ऐसे हम लोग सिर्फ नहीं सीखते हैं, देर आर अदर वेज, बट इट इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट। तो एक क्रिटिसिज्म है कि ट्रायल एंड एरर पे हम लोग ज्यादा अननेसेसरी एम्फेसिस, इतना टाइम नहीं है कि ट्रायल एंड एरर से ही सीखा दे। मैकेनिकल इन नेचर, मतलब ये स्टिमुलस रेस्पॉन्स के इस बॉन्ड को मैकेनिकली जो आप स्ट्रेंथन करने की बात करते हैं, ये ह्यूमन बीइंग के लिए नहीं है, मैकेनिकल है। मच फोकस ऑन रोट मेमोरी, मतलब इनसाइट वगैरह पे फोकस नहीं करता है, ये मेमोरी पे ज्यादा फोकस करता है। एक्सपेरिमेंट ऑन एनिमल्स टू कंक्लूड ऑन द ह्यूमन बीइंग्स, मतलब आपने चूंकि एक्सपेरिमेंट किया है ह्यूमन बींग पे नहीं किया है, एनिमल्स पे किया है, और वो भी यदि हम ये इनसाइट लर्निंग थ्योरी पे माने, उनके प्रोपाउंडर्स खास के कोहलर वगैरह को माने, तो उनका एक क्रिटिसिज्म इस थ्योरी सबके अगेंस्ट ये भी है जो बाद में हम लोग पढ़ेंगे, कि ये बहुत लेस इंटेलिजेंट एनिमल पे इन लोगों ने एक्सपेरिमेंट किया है। तो एक तो एनिमल के आधार पे जनरलाइजेशन है, इट इज वन ऑफ द लिमिटेशन ऑफ दिस पर्टिकुलर थ्योरी। डिस्क्रिप्टिव इन नेचर, मतलब दिस थ्योरी, दिस ट्रायल एंड एरर लर्निंग अप्रोच इज डिस्क्रिप्टिव इन नेचर। व्हाई? बिकॉज इट फोकस ऑन हाउ डू वी लर्न, हम कैसे सीखते हैं, इस पे फोकस है, नॉट ऑन व्हाई डू वी लर्न, इस पे फोकस नहीं है कि हम क्यों सीखते हैं। सो दीज आर फ्यू क्रिटिसिज्म ऑफ दिस थ्योरी, दैट इज एम्फेसिस ऑन ट्रायल एंड एरर फॉर लर्निंग इज अननेसेसरी, टू मच, इट इज मैकेनिकल इन नेचर, इट फोकस मच ऑन रोट मेमोरी, इट हैज एक्सपेरिमेंटेड ऑन द एनिमल्स एंड इट्स फाइंडिंग्स हैव कंक्लूडेड ऑन द ह्यूमन बीइंग व्हिच इज नॉट एक्सेप्टेबल। इट इज डिस्क्रिप्टिव इन नेचर बिकॉज इट डज नॉट फोकस ऑन व्हाई डू वी लर्न, रादर इट फोकस ऑन हाउ डू वी लर्न, एंड दिस इज द ब्राइटर एरिया, वी शैल नॉट एक्सप्लेन इट नाउ। So, we are moving towards the conclusion of this lecture. So, what are the brighter area? We shall not explain, rather you have to understand. From this theory, the experiment, the 7 steps, the 4 elements, the 3 primary laws, the 5 secondary laws, we have extracted this brighter area of this learning theory so that you, as your own, could write the educational implication of this theory. And what is this? Readiness and learning. Readiness is the key. Readiness is the brighter area. Effect, chance success is the brighter area. Exercise is the brighter area. Selection of appropriate response is the brighter area. Favorable attitude towards learning is a brighter area. Learning environment, rather creation of external and internal
learning environment for better learning is the brighter area. Similarity, analogy ki taraf, similarity in learning task and learn, matlab similarity is the brighter area. Selective approach is the brighter area. Association of stimulus and response for shifting of the connections, this is the brighter area. Motives and drives are the brighter area. Obstacle in achieving the goal is the brighter area. Selection of proper learning is the brighter area. So, what are the brightest area? I conclude. So, the brighter area are readiness and learning, effect, that is chance success and learning, exercise and learning, selection of appropriate response for learning, attitude towards learning, learning environment, that is external and internal, and learning. So, learning environment and learning, similarity in learning, task and learning, selective approach in learning, association of stimulus and response for shifting of the connections, motives and drives in learning, obstacle in learning, selection of proper learning movement and its succession. So, this is all about this learning theory. Thank you very much.